Yo, what's up guys? Welcome back to another vlog। और आज हम करने वाले हैं अपना कनाडा में आने के बाद पहला गेमिंग पीसी बिल्ड। आधे से ज़्यादा सामान हम पहले मंगवा चुके थे, लाइक काफ़ी ड्यूरेशन में, अलग अलग ड्यूरेशन में आया। तो आज जितना भी बचा हुआ पार्ट्स थे, सारे पार्ट्स आ चुके हैं। ये यहाँ पे तुम्हें रखा दिख ही रहा होगा, आधा पीसी हम ऑलरेडी बिल्ड कर चुके हैं। तो बचा कुचा जो करने वाले हैं आज तुम्हें इस वीडियो में बताएंगे। लेट्स गेट स्टार्टेड। ऐसे अभी करंट सिचुएशन हमारे सेटअप की कुछ ऐसी सी है। यहाँ एक छोटा सा प्रोजेक्टर है जो उस वॉल पे हम मूवी वगैरह देखते हैं। PS मॉनिटर PC मैंने यहाँ रख दिया है, बट अभी एज यू कैन सी उसमें सिर्फ एक GPU लटका हुआ और नीचे हमने रेडिएटर लगा दिया था। बाकी चीज़ें अभी करेंगे, वहाँ पर रखी है सारा सामान। सो इफ़ यू गो थ्रू द पार्ट्स, इट्स एन i5 13600K, so 12th gen, 32 gigs of DDR5 Corsair Vengeance RAM, 5600 MHz I guess, and then 8 TB की 980 Pro PCI Gen 4 SSD. As it is an ITX build, so हमने Cooler Master का ही केस है, NR200P, और ये V850 SFX Gold पावर सप्लाई। एंड द लास्ट थिंग जिसके लिए बहुत ही मारा मारी करनी पड़ी, सो आई वॉज initially planning to buy the Asus का motherboard, but we couldn't get it. हर जगह out of stock था वो, तो finally decided to go with Aorus। ये थोड़ा सस्ता भी था और पीछे लोग चिल्ला रहे हैं। क्या बोलना चाहोगे साम भैया? आपने प्रोसेसर को 12th gen बोल दिया, 13th है। ओह 13th है, ठीक है। ये हमारे बिल्डर साहब बैठे हैं यहाँ पर, यही अभी बिल्ड करने वाले हैं। और लाइक मैं भी करूँगा, ऐसी बात नहीं है, बट ऐसे साथ में मिलके करने में ज़्यादा मज़ा आता है। लेट्स गो। हम यहाँ पर नीचे ज़मीन पे बैठ के बिल्ड करेंगे क्योंकि वी आर वेरी डाउन टू अर्थ पीपल। इस पे लिखा है सपोर्ट 12th gen। यस, अगर PC पोस्ट नहीं हुआ तो हम कुछ नहीं करते। 12th है तो 13th LGA 1700 सॉकेट ही है दोनों का। वो ठीक है, बायोस अपडेट आता है ब्रो। लगता है आप भूल गए। यस। हाँ, कितना छोटा सा है भाई। और हमें बॉक्स में मिलते हैं इसके सारे SATA केबल, 1000 प्रकार के अटैचमेंट्स। हाँ ये गाइस, ये पहले चैनल स्पॉन्सर था, अब नहीं है। ये बोतल पे लगाऊंगा। ये खरीदा है मैंने। ये वाईफाई एंटीना, सो दैट्स अ गुड थिंग कि DDR5 भी है ये, इसमें वाईफाई भी है। देन दिस इज जस्ट फॉर 200 हवा भी दी है समथिंग बक्स, प्रीमियम हवा, लाइक $250 के करीब में पड़ा है अपने को विद टैक्सेस। खोल दिया जाए भैया, निकालो इसे। हम अपना i5 का डब्बा भी, ये रहा छोटू सा मदरबोर्ड। आज तक की मेरी पहली ITX बिल्ड होगी है, एंड आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट इट क्योंकि बहुत ही प्यारा केस है हमारा छोटा सा। गाइस ये रहा हमारा क्या है, मैं नाम भूल गया, हमारा प्रोसेसर। यस, दिस इज द प्रोसेसर। पीछे बहुत सारी पिन है जिनको तुम अगर मोड़ दोगे तो तुम्हारी जिंदगी मुड़ जाएगी। सो लेट्स डू द ऑनर्स। पहले हमें यहाँ पर इसको लगाना पड़ेगा। पुरानी जनरेशन वो ऐसे स्क्वायर था, दिस इज लाइक लेंदी। आर्किटेक्चर का फर्क। जैसे हम इसको हल्का से इस पे हल्लू हल्लू ड्रॉप कर देंगे, एंड दैट इज प्लेस्ड। करो, फिक्स करो, कटक आवाज आनी चाहिए। रुको रुको रुको, ये हाथ से कर देते हैं भैया, क्या दिक्कत है? क्या बात है, क्या बात है, एक चीज लग चुकी है, मुबारक हो। जो RAM स्टिक्स बहुत ही ज्यादा महंगी, अत्यंत तुरंत हद से ज्यादा महंगी, क्योंकि लाइटें बंद कर दी। यस यस, नसें चढ़ रही हैं, लाइटें बंद हो रही हैं। That's not how you do it, but प्रोफेशनलिज्म। Yes, क्योंकि हमें तो बहुत एक्सपीरियंस है, you know? Right. I guess this is the way, my way. खोल तो ले। वो भी दिन थे जब मैंने DDR2 वाले PC चलाए थे। एक हो गया है, दूसरा हो गया। Let's go। आधे से ज्यादा काम हम कर चुके हैं भाई और बहनों। मैं भी टेबल नहीं है, वरना मैं भी ऐसे टेबल मारता। नीचे लोग रहते हैं, उन्हें पता लगे ऊपर ऐसे खतरनाक PC बिल्डर रहते हैं। हमारा घर इतना जैसे अच्छे एक्सेस वाला है, तो मैं कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, सब बैठे बैठे मिल जाता है क्योंकि इतनी बड़ी आलीशान जगह है हमारी। तो गाइस SSD लग चुकी है, और ये रहा हमारा केस, कैबिनेट, व्हाटएवर यू वांट टू से।
तो इसमें हमने अभी जस्ट ऐसे टाइम पास के लिए लगा दी थी चीज़ें, अभी वो निकालनी पड़ेंगी एंड ये उधर फिट करना पड़ेगा, जिसमें वायरिंग में भी बहुत दिक्कत आने वाली है क्योंकि ये बहुत छोटा केस है, तो सब मैनेज करने में दिक्कत आएगी थोड़ी अभी, तो थोड़ी देर में मिलते हैं। गाइस करंट सिचुएशन कुछ ऐसी है, मदरबोर्ड हम लगा चुके हैं, उस पर हमारा लाइक CPU जो रेडिएटर है वो भी लगा हुआ है, ऊपर के फ़ैन हमने निकाल दिए हैं क्योंकि यहाँ पे थोड़ा क्लियरेंस चाहिए था एंड सामान काफ़ी फैल गया क्योंकि इसकी वायरिंग करने में अभी नानी याद आ जानी है, और ये हाँ सो इसकी वायरिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है क्योंकि बहुत ही क्रैम्प्ड स्पेस है और उसमें इतनी सारी वायर्स लगानी पड़ेंगी। गाइस बच्चा जाग उठा है हमारा, ये देखो मस्त ऐसे चमक गया है, ऑल थैंक्स टू हमारे साम भैया, बहुत मेहनत करता है लड़का, इसके लिए लाइक ज़रूर ठोकना। तो अभी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें चल तो गई, हमने अभी तक GPU नहीं लगाया क्योंकि जस्ट एक बार बूट अप करके देख रहे थे कि चलेगा या नहीं, सब अच्छे तरीके से डिटेक्ट हो गया है, बस फैंस समहाउ बायोस में शो नहीं हो रहे बट चल रहे हैं सब बढ़िया, ये वाले तो डिटेक्ट हो गए, वो ऊपर जो सिस्टम फैन है वो नहीं डिटेक्ट हुए। गाइस हम रख चुके हैं, इवन तो विंडोज़ 11 डाल के चलाया था तो वो बिना इंटरनेट के तुम सेटअप नहीं कर सकते और उसका वाईफाई डिटेक्ट नहीं हो रहा, यहाँ LAN है नहीं, तो बहुत तकलीफ़ें। तो अब हम इसमें, हमारे घरों में कई लोगों का वास है तो उसको इग्नोर करें तो दिस इज़ हाउ इट लुक्स फाइनली। अभी तक हमने इसकी साइड की लेयर पील नहीं की है, वो भी करेंगे, बट यस ऑन कैमरा उतना अच्छा नहीं लग रहा, रियल लाइफ में लुक्स क्लीन। So it should boot up any second now. Yes. Satisfying. Crisp. Guys, बस. That's the setup for now. अभी गंदा है थोड़ा but it is up and running. The PC is all ready. मस्त हो गया है, कतई स्पीड आ रही है खतरनाक, मतलब नेट की छोड़ दें तो नेट की भी तेज़ी आ रही थी बट अभी भाई इतना प्यारा स्पीड गेम मैंने अभी वैलोरेंट चालू किया था, 600 FPS, वो भी क्वाड HD रेजोल्यूशन में, इनसेन। फोर्टनाइट अभी डाउनलोड हो रहा है। So thank you for watching this short vlog. If you enjoyed, then make sure to drop a like, subscribe, and let me know what else you want to watch on the channel. I mean, want to see, whatever. See you guys in the next one. Till then, take care and peace out.